हेलो एवरीवन, कैसे उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। मैं हूं सोहेब अहमद और आप देख रहे हैं mugsound.com की यूट्यूब की वीडियो। और जैसा कि हर वीडियो में अपने नए गैजेट को इंट्रोड्यूस करता हूँ, आपके सामने अनबॉक्सिंग लाते हैं, उसकी शॉर्ट वीडियोस बनाता हूँ। आज का जो मेरा खूबसूरत गैजेट है, आप देख सकते हैं ये बॉक्स, इतना बड़ा बॉक्स आपके सामने। ये है एम ऑडियो का एक मिडी कंट्रोलर है 49 कीज में, की स्टेशन 49 MK3 में। नई सीरीज़ है, बहुत अच्छा गैजेट है ये। इसकी अनबॉक्सिंग हम लोग आज करने जा रहे हैं। चैनल को अगर सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और कम का एक निशान होता है उसे प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें, ताकि मेरी अपडेट्स आपको मिलती रहें। जितने भी गैजेट्स हैं, अगर आप ऑडियो के काम से रिलेटेड हैं और स्टूडियो के काम को करते हैं और प्रोडक्शन का काम करते हैं और आप गैजेट लवर हैं, तो मेरी वीडियोस को देखें, मेरे वीडियोस को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें। अपने इस गैजेट की अनबॉक्सिंग की तरफ जा रहा हूँ। टाइम ज़ाया नहीं करूँगा, शॉर्ट वीडियो बनाऊँगा। एम ऑडियो की स्टेशन 49, जैसे कि पैकिंग से नज़र आ रहा है कि बहुत खूबसूरत पैकिंग है। mugsound.com की यूट्यूब की ये वीडियो आप देख रहे हैं। एम ऑडियो की स्टेशन 49, जल्दी से मिडी कंट्रोलर को बॉक्स में से निकालूंगा। ये हमने कर दी इसकी पैकिंग्स रिमूव। सबसे पहले वीडियो में जैसे कि यूजुअली आपको दिखाता हूँ मैं मैनुअल बुक इसके बारे में, जिसमें इसको भी और हर वीडियो में कहता हूँ कि इसको पढ़ा करें। डिफरेंट लैंग्वेजेस में ये बुक्स दी हुई होती हैं। आप जो लैंग्वेज आपको समझ आए उस लैंग्वेज में इसको स्टडी कीजिए। इसमें इसकी इंस्टॉलेशन का यूज़ करने का डिफरेंट तरीके होते हैं। इसके अलावा इसी पैकेट के अंदर इसकी प्लग करने के लिए इसको USB वायर है, कनेक्ट करने के लिए पीसी के साथ। इसको साइड पर रखूँगा। ये हमारा एम ऑडियो की स्टेशन MK3। रैपर इसका रिमूव करूँगा। ये रैपर रिमूव हो गया। सो ये है हमारा एम ऑडियो का की स्टेशन 49 और 49 कीज़ में बड़ा कंपैटिबल और ड्यूरेबल किस्म की डिवाइसेस होती हैं कि जितनी भी मिडीज़ मार्केट में चलती हैं, ऑक्सीजन वगैरह या एम ऑडियो की स्टेशन, ये उनका की सेक्शन बहुत कमाल की सेक्शन है। मतलब जितने भी अच्छे काम करने वाले, समझने वाले की सेक्शंस को लाइक करते हैं। इसके अलावा मैं थोड़े से आपको फीचर बता दूंगा। ये यूजुअली हर मिडी के अंदर पिच बाइंडर दिया हुआ होता है, फिर ये मॉड्यूलेटर दिया हुआ है। बहुत स्मूथ किस्म के ये दोनों MK3 में बहुत कमाल किस्म के बनाए हैं। ये जिस चैनल को आप सिलेक्टेड चैनल जो है आपका, उसकी वॉल्यूम को वेरी करने के लिए, उसके अलावा ऑक्टेव अप डाउन के लिए, और ये एडवांस ऑप्शंस हैं इसके लिए। इन सारी ऑप्शंस को हम लोग ऑपरेट करवा सकते हैं इस एडवांस के अंदर जाके। उसके अलावा एक और अच्छी चीज़ दी गई है इसमें MK3 में, स्टॉप, प्ले और रिकॉर्ड, ये तीनों की ऑप्शन सामने दी गई है। जब आप किसी ट्रैक को रिकॉर्ड करना चाहते हैं, किसी लेयर को, तो वॉल्यूम तो कंट्रोल करते ही हैं आप उसका, लेकिन अभी साथ में उन्होंने यहाँ इसके ऊपर रिकॉर्डिंग की ऑप्शन भी दिया है। ये एरो कीज़ इन्होंने दी हुई हैं अप डाउन और लेफ़्ट राइट के लिए। यहाँ पर इसकी सारी ऑप्शंस दी गई हैं, जिसके ज़रिए हम लोग इस एडवांस के बटन के ज़रिए हम लोग जिन चीज़ों को यहाँ से ट्यून कर सकते हैं। ये लाइक यहाँ पर आप आएँ, मैं कैमरा दिखाएगा आपको कि बैंक है, MSB, ट्रांसपोज, ऑक्टेव, ये सारी ऑप्शंस दी गई हैं। इसके बाद आपको दिखाता हूँ इसको बैक साइड से। पावर का बटन है, जैसे कि हर मिडी के अंदर देते हैं। सस्टेन करने के लिए जो यहाँ हम लोग सस्टेन पैडल लगाते हैं, उसकी ऑप्शन दी हुई है। USB से डायरेक्ट प्लग एंड प्ले है। और ये एक लॉक, ये है लिखा हुआ इस डिवाइस का खूबसूरत सा एम ऑडियो। बैक साइड से दिखाऊंगा आपको, ये स्टिकर दिया हुआ होता है इसके ऊपर एम ऑडियो की स्टेशन। इसके बारे में, फीचर के बारे में, इसके प्रोडक्ट के बारे में, कंपनी के बारे में डिफरेंट की जाएंगी। सीरियल नंबर दिए होते हैं जितने भी गैजेट इन कंपनीज के आते हैं। सो ये था मेरा आज का खूबसूरत सा गैजेट। जैसे कि हमारे सारे गैजेट ही अच्छे होते हैं, ये मेरा आज का गैजेट था एम ऑडियो की स्टेशन 49। सो देखते रहिए मेरे चैनल को। अगर आप किसी लिंक के जरिए मेरी वीडियो को देख रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ताकि मेरी वीडियो को आप बाय नोटिफिकेशन देख सकें। सो आज तक के लिए इतना ही। मिलते हैं एक नए गैजेट के साथ, एक नई वीडियो के साथ, एक नए इंस्ट्रूमेंट के साथ। तब तक के लिए गुड बाय।